एक हरे भरे जंगल में बंटू बंदर रहता था। वो बहुत ही होशियार था, लेकिन थोड़ा चालाक भी। हर रोज वो पेड़ से झूलता, केले खाता और सबको छेड़ता रहता था। एक दिन उसने देखा नदी के किनारे दो जानवर आपस में झगड़ रहे थे, लोमड़ी और कछुआ। दोनों बोल रहे थे, ये मीठा फल मेरा है। बंटू हंस पड़ा, अरे मैं हूँ ना, मैं न्याय कर देता हूँ। बंटू ने कहा, मैं दोनों के बीच फल बराबर बांट देता हूँ। उसने फल को दो हिस्सों में काटा, फिर बोला, अरे ये हिस्सा बड़ा है, जरा छोटा कर दूं। और फिर उसने थोड़ा थोड़ा खुद ही खा लिया। दोनों जानवर देखते रहे और बंदर हर बार बोलता, थोड़ा बराबर कर रहा हूँ। आखिर में दोनों हिस्से इतने छोटे रह गए कि सारा फल बंटू खा गया। अब लोमड़ी और कछुआ दोनों ने समझ लिया कि बंटू ने चाल चली है। दोनों बोले, अब समझे, ये बंदर तो हमें बेवकूफ बना गया। बंटू पेड़ पर चढ़ते हुए हंस पड़ा, अरे दोस्तों, मैं तो बस बराबरी कर रहा था। सीख, मॉरल, ज्यादा चालाकी कभी कभी खुद पर भारी पड़ती है। ईमानदारी ही सच्ची जीत होती है।